हेलो फ्रेंड्स, माई सेल्फ भीमराज सिंह। और आज मैं CHSL 2021 वाले की टाइपिंग दे के आ रहा हूँ और टाइपिंग अच्छी रही। और 1750 की स्ट्रोक आए थे, वो मैंने पूरे कर दिए फुल एक्यूरेसी से और 100% एक्यूरेसी रही। और टाइम भी मिला, 1 मिनट का टाइम मिला मेरे को लगभग दोबारा से चेक करने का, तो कोई मैंने लाइन मिस नहीं करी थी और सारी चीज़ें बड़े अच्छे से हो गई। मेरा सेंटर था कानपुर में और बड़ा ही इजी पेपर, वो टाइपिंग टेस्ट थोड़ा इजी आया था। जैसे हम वैसे टाइपिंग टेस्ट देते हैं घर पे, तो उसमें थोड़ा डिफ़िकल्ट भी रहता है। कई प्लेटफॉर्म है उन पे हम देते हैं, जैसे टाइपिंग बाबा हो गया, सोनी टाइपिंग ट्यूटर हो गया, इन पे हम देते हैं। लेकिन इस बार थोड़ा सा इजी रहा। पिछली बार भी मैंने दिया था, लेकिन पिछली बार हो नहीं पाया था, लेकिन इस बार अच्छा रहा और आराम से मैंने क्लियर कर दिया। अब रिज़ल्ट की देर है, देखो 1 महीने के अंदर रिज़ल्ट आ जाएगा इसका फाइनल जो होगा। और कानपुर में मेरा सेंटर था। और आप बताएं कि आपका पेपर कैसा रहा, ये वाला टाइपिंग कैसी रही मतलब। और इसी के साथ मेरा सेंटर था हाथीपुर में, जो IDG 1 और 2 है, वहाँ पे मेरा सेंटर था। और बच्चों का भी सेंटर था वहाँ पे। और नीचे वीडियो में कमेंट करें अगर आपका टाइपिंग क्लियर हो जाएगा तो। थैंक यू, आज के लिए इतना ही।